So today we are going to start our new chapter, that is physical education and sports for CWSN. CWSN matlab children with special need. Okay. So inko hum kya bolte hain? These are divyang people. Inko hum kya kehte hain? Divyang. So there are two types. Two terms. That is disability and disorder. ठीक है तो व्हाट इज डिसेबिलिटी एंड व्हाट इज डिसऑर्डर एनीवन कैन टेल व्हाट इज डिसेबिलिटी एंड व्हाट इज डिसऑर्डर एक्चुअली दिस होल चैप्टर इज रिलेटेड टू द डिसेबिलिटी एंड डिसऑर्डर तो हु आर दिव्यांग दिव्यांग आर दोज पर्सन हु आर डिसेबल और हु आर नॉट इन ऑर्डर ओके तो लेट्स टॉक अबाउट द डिसेबिलिटी तो डिसेबिलिटी इज एन इनएबिलिटी ऑफ ए पर्सन टू परफॉर्म डेली रूटीन वर्क ठीक है तो इनएबिलिटी टू परफॉर्म डेली वर्क इज कॉल्ड डिसेबिलिटी इफ ए पर्सन हैविंग एनी पोस्चरल डिफॉर्मिटी एनी मेंटल डिफॉर्मिटी दैट इज कॉल्ड डिसेबिलिटी ओके So in this type of disability, a person is not able to do his routine work. He is not able to perform functional work. And what is disorder? Disorder is a kind of when something is not in order. That is a chemical imbalance. मतलब difficulty in neuromuscular coordination. Are you got my point? फर्स्ट इज डिसेबिलिटी डिसेबिलिटी मीन्स इनएबिलिटी टू परफॉर्म एनी फंक्शन वर्क या यू कैन से रूटीन वर्क And disorder means when something is not in order. You can say disorder generally related to the mental ability, mental disability of a person. It is related to our neuromuscular coordination. Okay. So here we are having three types of disability that is cognitive disability intellectual disability and physical disability so what is the difference between cognitive and intellectual disability cognitive means when you are having lack of knowledge that means information is not entering into mind or your mind your nervous system is facing difficulty to gather the information from outside okay that means information is not getting into your mind that is cognitive disability okay now intellectual disability so it is a technical disability intellectual means those who are specialists in their field So intellectual means when a person has difficulty in calculating, reasoning, logical answers, ठीक है? तो हम कह सकते हैं कि this person is intellectual disabled. Now third one is physical disability. Physical disability means when there is any impairment in your body part, amputation of any limb, ठीक है? If you are short limb, if your one limb is short, short stature से बोलते हैं ये सब क्या है These are physical disability. If your vision is not proper, if you are not able to see, if you are not able to hear, if you are not able to speak, these are physical disability. Clear है बेटा
कॉग्निटिव इंटेलेक्चुअल एंड इंटेलेक्चुअल वाला बता दो। इंटेलेक्चुअल मीन्स टेक्निकल डिसेबिलिटी। इन दिस टाइप ऑफ डिसेबिलिटी ए पर्सन फेसिंग डिफिकल्टी इन कैलकुलेशन रीजनिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग लॉजिकल मेथड्स एक्सेट्रा। सर प्लीज एक्सप्लेन कॉग्निटिव वंस मोर। कॉग्निटिव मीन्स सिंपल लैक ऑफ नॉलेज मीन्स इंफॉर्मेशन इज नॉट गेटिंग इन टू द माइंड और आवर माइंड इज फेसिंग डिफिकल्टी टू इंटरप्रेट द इंफॉर्मेशन फ्रॉम आउटसाइड। दिस इज कॉल्ड कॉग्निटिव डिसेबिलिटी। इन इंटेलेक्चुअल इंफॉर्मेशन इज गेटिंग इन टू माइंड बट द माइंड इज अनेबल टू इंटरप्रेट दैट इंफॉर्मेशन इन ए रिफाइंड वे। ओके ओके नाउ वी आर हैविंग टू टर्म्स एडेप्टिव फिजिकल एजुकेशन एंड इंटरग्रेटेड फिजिकल एजुकेशन। अडेप्टिव फिजिकल एजुकेशन मीन्स ठीक है स्पेशल एजुकेशन फॉर चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड इन विच दे कैन शो देयर पोशन इन विच दे गेट अपॉर्चुनिटी टू शो देयर पोटेंशियल ठीक है एंड टू परफॉर्म अकॉर्डिंग टू देयर एबिलिटी या स्पेशलिटी। ठीक है व्हाट इज अडैप्टिव फिजिकल एजुकेशन। इट इज द सर बता कह रहे थोड़ी आवाज कट गई थी वो आप इसे रिपीट कर ला वो जो टैक्स के बाद जो बताया आपने। ओके ओके इट इज ए अडैप्टिव फिजिकल एजुकेशन इज ए काइंड ऑफ एजुकेशन इन व्हिच द सीडब्ल्यूएसएन सीडब्ल्यूएसएन मींस चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड दो चिल्ड्रन गेट अपॉर्चुनिटी टू शो देयर पोटेंशियल टू शो देयर एबिलिटी टू परफॉर्म in a platform according to their specialty. ठीक है तो हेयर specialty means their disability. In today world we can't address any disabled person as a disabled but we must say स्पेशल पर्सन। ठीक है तो हम ये नहीं कहते कि ये बच्चा डिसेबल है हम क्या कहते हैं ये बच्चा स्पेशल है। ठीक है तो दिस इज द नाउ व्हाट इज इंटीग्रेटेड फिजिकल एजुकेशन। एक्चुअली नाउ टुडेज इन टुडेज वर्ल्ड फिजिकल एजुकेशन इज नॉट लिमिटेड टू द स्पोर्ट्स इट इज ए वाइड सब्जेक्ट इट हैज वाइड एस्पेक्ट। ठीक है इट इज द combination of various sub-discipline like sports management, sports psychology, sports physiology, sports sociology, biomechanics, sports medicine, sports pedagogy. Okay. So, if a coach or a physical teacher do not having knowledge of such disciplines, so he is not able to guide you properly. He is not able to guide physical education student properly. So to get better in physical education, we must have knowledge of all the disciplines. That is why it is called integrated physical education. This is the integration of all the disciplines, all the respective subjects. Okay. Now let's come to the adaptive physical education. इन अडेप्टिव फिजिकल एजुकेशन ठीक है तो द चिल्ड्रन हु आर डिसेबल हैविंग अपॉर्चुनिटी टू शो देयर पोटेंशियल एंड थ्रू दिस वे दे कैन डेवलप देयर इंटेलेक्चुअल एंड मोटर स्किल्स। ठीक है थ्रू अडेप्टिव फिजिकल एजुकेशन ए डिसेबल स्टूडेंट और चाइल्ड कैन डेवलप हिज इंटेलेक्चुअल एंड मोटर स्किल्स। Now, what are the objectives of adaptive physical education? What are the objectives of adaptive physical education?
तो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव एंड इम्पोर्टेंस, तो इसमें इम्पोर्टेंस कह सकता है, तो फर्स्ट इज फिजिकल फिटनेस. वेन यू आर इंडल्ज इन प्लेफुल एक्टिविटीज, फिजिकल एक्टिविटीज, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज और ग्रुप एक्टिविटीज, इट विल सर्टेनली इम्प्रूव योर फिजिकल फिटनेस. है ना भाई, सही बात है ना. चाहे वो कैसा भी बच्चा हो, इफ ही इंडल्ज इन ग्रुप एक्टिविटीज, फिजिकल एक्टिविटीज, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, तो हिज फिजिकल फिटनेस विल बी अप्रोप्रिएट. ओके, नेक्स्ट इज सोशल इंटरेक्शन. व्हेन वी आर हैविंग ग्रुप एक्टिविटीज, वी आर पार्टिसिपेटिंग इन फिजिकल एंड स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, तो सोशल इंटरेक्शन इज मस्ट ओवर देयर. ठीक है, वी नीड हेल्प टू, वी मस्ट कम्युनिकेट अदर्स टू एडजस्ट इन द विद अदर पीपल. तो इन दिस वे सोशल इंटरेक्शन विल इंप्रूव. ठीक है भाई, नेक्स्ट इज स्किल डेवलपमेंट. व्हेन CWSN और चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड इज इंडल्ज इन स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, ग्रुप एक्टिविटीज, तो ही कैन इम्प्रूव हिज स्किल. स्किल मीन्स ही कैन इजिली हैंडल ऑल द थिंग्स, ठीक है, विच ही इज नॉट एबल टू डू इन प्रीवियसली. ओके, वांट यू एनी डाउट? यू आर नॉट लुकिंग कंफर्टेबल. सर डाउट तो नहीं है. ओके, नेक्स्ट इज साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन. ठीक है, व्हेन वी इंडल्ज इन प्लेफुल एक्टिविटीज, ग्रुप एक्टिविटीज, तो इट विल कूल अस, इट विल हेल्प अस टू साइकोलॉजिकली स्टेबल. ठीक है, एक्चुअली यू कैन सी और यू मस्ट एक्सपीरियंस कि दोज हु आर डिसेबल और CWSN, दे आर हैविंग हेजिटेशन इन माई माइंड, दे आर वेरी, दे गेट इजली इरिटेटेड. है ना, तो जब वेन दे विल गेट साइकोलॉजिकली काम, सो दे विल नॉट हेजिटेट, दे विल नॉट इरिटेट. ओके, तो दिस इज कॉल्ड साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन. और क्या हो सकता है, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट. ठीक है, दे कैन डेवलप द स्पोर्ट्समैन स्पिरिट थ्रू गेम्स एंड फिजिकल एक्टिविटीज. तो दीज आर द ऑब्जेक्टिव्स एंड इम्पोर्टेंस ऑफ अडेप्टिव फिजिकल एजुकेशन. ओके, नाउ आवर नेक्स्ट टॉपिक इज स्पेशल ओलंपिक. व्हाट इज स्पेशल ओलंपिक, सबने पढ़ा हुआ है. व्हाट इज स्पेशल ओलंपिक सर? ओलंपिक हेल्ड फॉर CWSN. नहीं नहीं, एक्चुअली स्पेशल ओलंपिक वॉज स्टार्टेड बाय यूनिस कैनेडी शेवलर. लिख लो, यूनिस सर पैरा ओलंपिक क्या था ना सर? तो देर आर टू इम्पोर्टेंट डेट्स. फर्स्ट इज व्हेन इट इज स्टार्टेड. इट वाज स्टार्टेड इन इट वाज स्टार्टेड इन 1987 in India, ठीक है, स्पेशल ओलंपिक. एंड इन 2001 इट वॉज रीनेम्ड एज स्पेशल ओलंपिक भारत. इट वॉज रीनेम्ड एज स्पेशल ओलंपिक भारत.
ठीक है भाई। सर स्टार्ट कब हुई थी? 1987 में इट केम टू इंडिया फर्स्ट टाइम इन 1987। देन इट वॉज रीनेम इन 2001 एज ए स्पेशल ओलंपिक भारत। ठीक है। एंड इट वॉज स्टार्टेड बाय हु? द सिस्टर ऑफ फॉर्मर प्रेसिडेंट जॉन एफ केनेडी। कौन थी वो? शी वॉज यूनिस केनेडी शिवरा। ठीक है। तो शी स्टार्टेड सर इन्होंने चालू करी थी? हाँ इन्होंने स्टार्ट किया था। तो शी वॉज द सिस्टर ऑफ फॉर्मर यूएस प्रेसिडेंट जॉन एफ केनेडी। नाम सुना होगा आप लोगों ने, नाम सुना है जॉन एफ केनेडी का? किसी ने नाम सुना है ना केनेडी का? तो ही वॉज ब्रूटली किल्ड बाय असैसिन्स। उनका बहुत ब्रूटली मर्डर हुआ था केनेडी का। बहुत फेमस है वो, आप उनका गूगल में यू कैन सी इन गूगल। ओके। तो वाई शी स्टार्टेड स्पेशल ओलंपिक? बिकॉज हर सिस्टर वॉज ऑल्सो एन इंटेलेक्चुअल डिसेबल चिल्ड्रन। ठीक है। तो हर सिस्टर वॉज इंटेलेक्चुअली डिसेबल, दैट्स वाई शी स्टार्टेड दिस गेम फॉर इंटेलेक्चुअल पीपल। तो नाउ हु आर इंटेलेक्चुअल? तो इन दिस टाइप ऑफ गेम्स ओनली इंटेलेक्चुअल डिसेबल पर्सन आर पार्टिसिपेटिंग। समझ में आया बेटा आप लोगों को? सर ये सिर्फ इंडिया में? क्या बेटा व्हाट हैपेंड? ये स्पेशल बेटा आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही है, योर वॉइस इज नॉट क्लियर। तो इंटेलेक्चुअल तो स्पेशल ओलंपिक इज मेंट फॉर दोज पीपल हु आर इंटेलेक्चुअली डिसेबल। ओके यू कीप सर प्लीज। हां बेटा सर व्हेन इट इज स्टार्टेड? इट वाज स्टार्टेड इन 1987 एंड रीनेम्ड एज स्पेशल ओलंपिक भारत। ओके सर इन 2001। ओके अब चलते हैं नेक्स्ट इज पैरालंपिक्स। व्हाट इज पैरालंपिक्स? पैरा मींस पैरेलल टू द ओलंपिक्स। तो दीज ओलंपिक्स दीज पैरालंपिक्स आर कंसीडर्ड पैरेलल टू द नॉर्मल ओलंपिक्स। ठीक है भाई। तो इन इन पैरालंपिक्स ऑल दोज हु आर डिसेबल्ड, हु आर फिजिकली डिसेबल्ड, mental disabled are participated in Paralympics Olympics. The Paralympics was started by Sir Ludwig Gutmann. Sir Ludwig Gutmann. Sir Ludwig Gutmann. ठीक है ना। ओके नाम याद रहेगा। ठीक है। तो सर लुडविग गटमैन स्टार्टेड दिस पैरालंपिक्स फॉर द डिसेबल और यू कैन से दिव्यांग पीपल। ठीक है। ठीक है। तो सर लुडविग गटमैन फर्स्टली ही इंट्रोड्यूस दिस पैरालंपिक इन 1948। ठीक है। बट द एक्चुअल पैरालंपिक द फर्स्ट पैरालंपिक वॉज हेल्ड इन रोम इन 1960। ओके
है भाई। तो पहला तब कब हुई थी पहली बार? 1960 इन रोम। सर इन रोम। हाँ ठीक है भाई, तो इसके लिए इतना ही काफी है मेरे ख्याल से। और क्या था इसमें? बाकी जो इसमें ओपनिंग सेरेमनी होती है, क्लोजिंग सेरेमनी होती है, तो सेम कैसे होती है जैसे ओलंपिक्स में होती है। अगर आपने ओलंपिक्स में देखा था, ठीक है, देखा था आप लोगों ने, कैसे था? ठीक है, मशाल जलती है, ठीक है, लाइटनिंग ऑफ फ्लेम, देन फ्लैग होस्टिंग, मार्च पास, ठीक है, ये सब इसमें होता है। तो हेड ऑफिस कहाँ है इसका? इसका हेड ऑफिस है जर्मनी में बॉन शहर, ठीक है। ओके इसका जो मोटो जो ऑब्जेक्टिव है वो क्या है? इसका ऑब्जेक्टिव है स्प्रिट इन मोशन, ये लिख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? स्प्रिट इन मोशन। और स्पेशल ओलंपिक का क्या बोलते हैं, मोटो मोटिव क्या है, मोटो क्या है, ओथ क्या है स्पेशल ओलंपिक की? लेट मी विन, इफ आई कैन नॉट विन Let me brave in my effort. लिख लो इसे। स्पेशल ओलंपिक की ओथ क्या है कि let me win, if I cannot win, let me brave or bold in my efforts. यह है स्पेशल ओलंपिक का। और पैरालंपिक का मोटो क्या है? स्प्रिट इन मोशन। सर होल्ड के बाद क्या था? होल्ड के बाद मतलब ब्रेक और होल्ड। स्पेशल नहीं नहीं स्पेशल ओलंपिक का मोटो ब्रेक और होल्ड। नहीं नहीं मैं लिख रहा हूँ फिर। लेट मी विन इफ आई कैन नॉट विन, लेट मी ब्रेव और बोल्ड इन माई एफर्ट, इन माई इन मेकिंग एफर्ट। ठीक है बच्चों, दिस इज द ओथ ऑफ स्पेशल ओलंपिक। लेट मी विन, इफ आई कैन नॉट विन, लेट मी ब्रेव और बोल्ड इन माई इन मेकिंग एफर्ट। ओके ठीक है मानसू। और वट इज द मोटो और ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव पैरालंपिक्स? दैट इज स्प्रिट इन मोशन, दैट इज स्प्रिट इन मोशन। ओके ये भी आपको याद रखना है, ठीक है सर। व्हेन पैरा ओलंपिक स्टार्टेड? इन 1948, बट द मेन इवेंट दैट इज फर्स्ट पैरालंपिक हेल्ड इन 1960 इन रोम। सो सर व्हाट वी शुड राइट? अगर आएगा कि व्हेन वाज फर्स्ट पैरालंपिक हेल्ड, When and where, ठीक है, तो आप क्या लिखोगे? 1960 को। अगर लिखेंगे कि फर्स्ट कब स्टार्ट किया था, तो डेफिनेटली यू विल गेट ऑप्शन, तो 1948 आएगा। ओके ओके अगर आपको 1948 हाँ 1948 ओके तब जो एक्चुअली क्या था कि उससे पहले भी होते थे, क्या होते थे?
जो ये स्पेशल जो ये गेम्स होते थे, पर तब इनको कोई रिकॉग्नाइजेशन नहीं था, बट इन 1960 इट विल गेट रिकॉग्नाइजेशन, दैट्स व्हाई इट इज वेरी फेमस इन टुडेज सिनेरियो आल्सो. ओके, नाउ नेक्स्ट इज, अच्छा इसके और क्या चीजें थी इसमें, इसका लोगो आपको याद करना है. अच्छा, अब क्या होता है कि पैरालंपिक्स में क्या क्या होता है, इम्पेयर्ड मसल पावर, शॉर्ट स्ट्रक्चर, लिम डेफिशिएंसी, इंटेलेक्चुअल इम्पेयरमेंट, ये सारे बंदे दे कैन पार्टिसिपेट इन द पैरालंपिक्स. किसी की लेग में डिफरेंस है, ठीक है, किसी का कोई कोई बॉडी पार्ट एम्प्यूट हो रखा है, ठीक है, और किसी की कोई छोटी, बहुत छोटी हाइट है, मतलब क्या है, दे आर डॉफ, पौने है, ठीक है. किसी की मसल्स पावर बिल्कुल जीरो है, और किसी के लिम्स बिल्कुल पतले हैं, दे ऑल कैन पार्टिसिपेट इन पैरालंपिक्स. ओके, तो आज के लिए काफी है, टुमारो वी विल लर्न डेफ ओलंपिक्स.